अनबॉक्सिंग का। और जैसा कि कई लोग जानते हैं, मेरे रिलेटिव्स, मेरे फ्रेंड्स, कि मैं हूँ लखनऊ से। तो वहाँ पे अगर कोई पान खाने वाला अगर यही रिव्यू करता किसी भी चीज़ का तो कैसे करता, ये देखते हैं। तो अभी मैंने ख़रीदा एक स्पीकर और ये मैंने कैरेक्टर बनाया है। ये है हमारे चचा जो खाते रहते पान, दिन भर उनका काम यही है कि पान खाना है। और वही अगर ये चीज़ रिव्यू करेंगे तो कैसे करेंगे। नमस्कार देव सज्जनों, सब बढ़िया चल रहा है? तुमको होगा? हमारा बहुत बढ़िया चल रहा है। अब जो है हमारा जो है भतीजा ले लिया है स्पीकर। आजकल जो है बिना तार के जो है बहुत चीज़ें जुड़ने लगी हैं। तो पहला स्पीकर है, हमको बोला कि चाचा रिव्यू कर दो। हमने कहा चलो कर दे। तो देखते हैं क्या है, क्या लिया। तो इन्होंने मंगाया अमेज़ॉन से ऑनलाइन। नई नई चीज़ें आ गई, बटन दबाया भकाक से यहाँ तुम्हारे ये देखो, ये जो है ये बड़ा स्पीकर बहुत धांसू वाला लिया है। स्पीकर रिव्यू जो है हम तुमका करके बताते हैं। अब जो है इसके बारे में जितना बोले उतना कम है, क्योंकि अभी डब्बा खोला ही नहीं है। डब्बा खोला है, ये डब्बा खोला। डब्बे के अंदर जो निकली किताब, देखो वो किताब है जो हम पता है क्या करते हैं, ये ली किताब फेंक दिया, देखनी ही नहीं। अबे किताब का पैसे थोड़ी दिया स्पीकर के। स्पीकर जो है ये देखो पन्नी में एकदम पैक्ड है। तुम लोगों के सामने निकाल दें, देख लो, झूठ नहीं बोल रहे, तुम्हारे सामने निकाल दें, निश्चित हो जाए बहुत बढ़िया होगा। कंपनी का नाम है डॉस, क्योंकि हम हैं बॉस। पहला स्पीकर है, देखते हैं कैसा होगा गुरु। पन्नी निकाल दिया है, आए पाई वाह, ये देख लो, ये रहा स्पीकर, समझे? लोकसभा वाला स्पीकर जानते होगे, ये ढासू माल आया है। अब इसकी वॉल्यूम, स्पीकर जो है, वॉल्यूम कंट्रोल, जो भी सब चीज़ जो है सब दिया हुआ है। अब इसको हम चुपचाप ले जाएंगे, भतीजों को बोलेंगे तुम घुस लो, हमको अच्छा लग गया, भले बजे ना बजे, हम रखेंगे बाहर शोकेस में, हमारा हो गया, ठीक है? निकलो तुम लोग, चलो, नमस्ते।